हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। केजीएन मेडिकेयर में आपका स्वागत है। दोस्तों हम लोग आप लोग के लिए लाए हैं एमरोडिल एलेक्स ड्रॉप, जो कि 15 ml में आता है। एरिस्टो कंपनी की है दोस्तों। बच्चे के लिए खांसी का ड्रॉप बहुत ही अच्छा ड्रॉप है। लेवोसल्बुटामोल सल्फेट एब्रोक्सल हाइड्रोक्साइड एजुपेनियसिन ड्रॉप, बच्चों के खांसी का ड्रॉप बहुत ही अच्छे ड्रॉप है, जो कि जिसकी रेट है 56 रुपया 90 पैसा। बच्चों को जैसे भी खांसी है आपको दोस्तों 1 महीना से 6 महीने तक के बच्चों के लिए आता है। एमरोडिल एलेक्स ड्रॉप लेवोसल्बुटामोल में आता है दोस्त। अच्छी ड्रॉप है दोस्तों, अच्छी ड्रॉप है। आपको बच्चे की खांसी को ठीक कर देता है। अगर 1 दिन का बच्चा है दोस्तों तो 3 दिन 3 बूंद सुबह दोपहर 3 टाइम दीजिए। अगर 3 महीना का बच्चा है दोस्तों तो 15 बूंद 3 टाइम सुबह दोपहर रात दीजिए दोस्तों। अगर 6 महीने का बच्चा है तो 20 बूंद 3 टाइम सुबह दोपहर रात दीजिए दोस्तों। बस दोस्तों मेरी बात यही तक थी, और थैंक्स फॉर वीडियो वाचिंग। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक फॉलो करना ना भूलें। थैंक यू।